नमस्कार मित्रों, मानव योग सेवा संस्थान में आपका हार्दिक स्वागत। साथियों, आज अपन करते हैं माइग्रेन के संबंधित सभी समस्याओं का एक साथ समाधान। वह अपने साइनस की प्रॉब्लम हो जाती है, कई भाई बहनों को साइनस की प्रॉब्लम हो जाती है, कईयों को माइग्रेन की प्रॉब्लम हो जाती है, कईयों के आँखों की भी तकलीफ हो जाती है। वह ENT, आँख, कान और गला तीनों का एक साथ इलाज, इसका अपन जल नीति के द्वारा इलाज करते हैं। हमारे आयुर्वेद विज्ञान में बहुत बढ़िया तरीके से इसको बताया हुआ है, सभी महर्षियों ने बताया है। षट क्रिया में फर्स्ट क्रिया है जल नीति क्रिया। हम एक साधारण शुद्ध जल जो हम पीने के काम में लेते हैं, उस जल को ले लेते हैं। जल को लेकर के उसमें अपन थोड़ा नमक, सेंधा नमक, अपन ने मान लो लगभग 1 लीटर जल लिया, उसमें अपन ने 1 से 2 चम्मच 10-15 ग्राम अपन ने ये सेंधा नमक डाल लिया। ये अपन ने, अभी मैं आपको बता रहा हूँ ये सेंधा नमक के बारे में, लेकिन अपन जब उबालते हैं पानी को, जब गर्म करते हैं, उसी समय इसमें सेंधा नमक डाल लिया जाए। डाल करके उसको थोड़ा गर्म कर लें, गर्म इतना कर लें कि अपन इसको कर पाए। जैसे अब इसके बारे में अपन, अब जब अपन चेक करते हैं तो ऐसे अपने हाथ में डाल करके चेक कर लें। ऐसे यहाँ नॉर्मल टेम्परेचर में, क्योंकि नासिका के अंदर जो हमारे सेल्स होते हैं, जो स्किन होती है, वो बिल्कुल बहुत ही सॉफ्ट होता है, तो उसको ऐसे अपन इसको चेक कर लें। फिर अपन, ये जल नीति पोट है। जल नीति पोट कई टाइप का आता है, स्टील का भी आता है, तांबे का भी आता है, पीतल का भी आता है, एक लंबी नली वाला भी आता है। ये मेरे पास साधारण ये जल पोट है, इसको अपन पानी से भर लेते हैं। इसे ये मैंने इसको जल से भर लिया। फिर इससे पहले, करने से पहले हम थोड़ा सा नाड़ी शुद्धि प्राणायाम कर लेते हैं। जैसे राइट को बंद किया, लेफ्ट से श्वास को भरा और खाली किया, फिर लेफ्ट से ये नाड़ी शुद्धि, फिर अनुलोम विलोम, दोनों से ऐसे, क्योंकि इधर से डालेंगे तो इधर से पानी निकलेगा, इधर से डालेंगे तो बाएं से। तो ये चंद्र स्वर और अपना सूर्य स्वर दोनों को चेक कर लेते हैं ऐसे। अब अपन ने ये देखा कि मेरा सूर्य स्वर, जैसे अपने तीनों स्वर होते हैं, सूर्य स्वर, चंद्र स्वर और सुषुम्ना, दोनों नाड़ियां अच्छे से चल रही है तो किसी से भी कर लो। वरना जिस नासिका जिधर से श्वसन क्रिया अच्छी चल रही है, बाएं से चल रही है तो बाएं से करो स्टार्ट, दाएं से चल रही है तो दाएं से करो। तो लगभग अक्सर लोगों की दाई साइड की सूर्य स्वर अच्छा चलता रहता है। तो जैसे अभी मेरा तो नॉर्मल चल रहा है, दोनों बराबर है, बाएं से भी चल रहा है और दाएं से भी बराबर चल रहा है, दोनों सुषुम्ना चल रही है। तो अपन इसको अपन अक्सर लोगों के बाथरूम में खड़े होकर के क्यों बता रहा हूँ आपको, कि अक्सर लोगों के जैसे आजकल बाथरूम और वो जैसे वॉश बेसिन थोड़ा खड़े होकर के वाला ही है, तो खड़ा होकर के भी अपन ऐसे कर सकते हैं इस क्रिया को। वरना बैठ करके अपन उत्कट आसन में कर सकते हैं, उग्र आसन में भी बैठ करके अपन कर सकते हैं। ऐसे अपन ने लिया। अच्छा, जब ये नासिका में लगाएंगे तो मुंह खुला रहना चाहिए, नाक को बिल्कुल फ्री छोड़ देना है। नाक से हमें कोई भी प्रकार का श्वसन क्रिया अपने को न छोड़नी है न लेनी है। सांस को भरना और खाली करना मुंह से ही है, और एकदम रिलैक्स होकर के ऐसे, जैसे अपन ने ऐसे इसको यहाँ लगा लिया है। और ऐसे ऐसे करके भी बाद में थोड़ा सा नाक को थोड़ा झाड़ दे ऐसे। इसके बाद में दूसरे वाले से थोड़ा, ये अपन जब करते हैं तो थोड़ा, कई बार मुंह से भी पानी आ जाता है, कई बार आंखों से भी पानी आने लगता है, तो आंखों की भी कई कमियां दूर हो। अब इधर से कर लो ऐसे।
ऐसे, फिर अपन पास में टॉवल भी रखना चाहिए, तो अपन नाक को झाड़ देते हैं। इसके बाद में एकल कपालभाति क्रिया करनी चाहिए। एक एक नाक को ऐसे ऐसे यह क्रिया करने के बाद मित्रों इसके अनंत लाभ हैं। आपके बीपी हाई लो ये समस्या से आप बिल्कुल फ्री हो जाएंगे। दूसरा, साइनस की समस्या इससे दूर हो जाएंगे। साइनस बिल्कुल क्योर हो जाता है धीरे धीरे इसको करने से। रोजाना करो, आप नियमित करो, थोड़ा थोड़ा करो। और माइग्रेन, जिसका सिर दर्द करता है, आंखों की तकलीफ रहती है, जिनका कान दर्द करता है, उसमें भी ये लाभकारी है। तो इसको नियमित करें। पहले थोड़ा सा अनुलोम विलोम करके नॉर्मल इसको गर्म करके सहता हुआ पानी के साथ में थोड़ा नमक डाल करके, सेंधा नमक डाल करके, या विशेष इन्फेक्शन होता है तो नीम के पानी को उबाल करके नॉर्मल करके कपड़े से छान करके उससे भी कर सकते हैं, तो भी ये पूरा इन्फेक्शन को अंदर खत्म कर देता है। तो ये करेंगे तो आपको बहुत लाभ होगा। जरूर अपनाएं और अपने आप को निरोग बनाएं। धन्यवाद।